Good morning, my dear students. I hope you all are fit and fine. I welcome you all to the virtual class of English. Children, today we are going to read lesson number 7 of your reader book, The Tale of Mrs. Tittlemouse. Children, the writer of the story is Beatrix Potter. And she was an English writer and she was known for her children's book featuring animals, yani wo animals ki stories jyada likhti thi. She wrote 23 children's tales, yani bachchon ki unhone 23 tales, bachchon ke liye 23 kahaniyan likhi. The Tale of Peter Rabbit, written by her, was one of the best selling books of all times. To unki jo ek story thi, Tale of Peter Rabbit, वो लोगों ने बहुत पसंद की और इसके लिए उनको जाना जाता है। Yes, children. See, do you love to be in such dirty place? No. Nobody wants to be in such a dirty place. Yes, we all want to have clean rooms and clean areas. But do we really keep our things clean? Our surroundings clean? So, let me know. That are you a tidy person or do you annoy others by being messy? तो क्या आप एक साफ सुथरे बच्चे हैं या अपने आसपास गंदगी फैलाते हैं जिससे दूसरों को गुस्सा आता है? Do you help out around your home by keeping it neat and clean? क्या आप अपने घर को साफ सुथरा रखते हैं या कोई भी चीज कहीं भी फैला देते हैं कि मम्मा तो है, मम्मा will do? Are you of that kind of person? No, I'm sure. You are very neat and tidy. How would you react if you had an uninvited guest? तो आप कैसे react करेंगे बेटा? अगर आपके घर में कोई uninvited guest है, चलिए guest तो आते हैं, but if they make your house dirty, how would you feel? Of course, you will not feel good. And this is this story about that how Mrs. Tittlemouse used to keep her house neat and clean, and the guest made her house dirty. But before reading the chapter, let us see what new words we are going to learn in this chapter. The first word is pantry. Pantry is a place or a room for storing food. बेटा जहाँ पर extra सामान आता है तो मम्मा सामान रखती है, उसको pantry बोलती है. The second word is acorn. Acorn means it is a फ्रूट फ्रॉम ओक. ओक इज अ टाइप ऑफ अ ट्री, उसके फ्रूट को हम एक्रॉन बोलते हैं. द थर्ड वर्ड इज एनॉर्मस. एनॉर्मस मीन्स वेरी लार्ज इन साइज, जो साइज में बहुत बड़ा होता है. द फोर्थ वर्ड इज पडल्स. पडल्स ज्यादा बेटा जब बारिश होती है तो छोटे छोटे गड्ढों में पानी खड़ा हो जाता है, उनको हम कहते हैं पडल्स. स्टैंडिंग वाटर ऑन ग्राउंड. The fifth word is intruders. Intruders are the people, those who come in without permission. जो अंदर बिना किसी permission के चले आते हैं, उनको हम कहते हैं intruders. In this chapter, beta, we are going to mark countable and uncountable nouns. Countable nouns कौन से होते हैं बेटा? The things which can be counted are called countable nouns. जिनको हम numbers में काउंट कर सकते हैं, राइट? एंड द थिंग्स विच कैन नॉट बी काउंटेड इन नंबर आर कॉल्ड अनकाउंटेबल नाउन्स. फॉर काउंटेबल नाउन्स वी विल यूज वर्ब सी ओवर हियर, एंड फॉर अनकाउंटेबल नाउन्स वी विल यूज लेटर्स यू एंड सी. सो यू विल ऑल्सो मार्क द काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल नाउन इन योर बुक. See children, here apple, cake, sandwich, clock, egg, grapes, carrot, watermelon, brinjal, burger are countable nouns. Water, milk, flour, beans, sugar, salt, cheese, meat, tea, honey, which we cannot count, are uncountable nouns. Haan ji beta, this is the story of a little wood mouse named Mrs. Tittlemouse who lived in a sweet little house अंडर अ हिच. तो बेटा ये जो कहानी है, ये स्टोरी है, एक छोटी सी लिटिल वुड माउस की है जिसका नाम है मिसेस टिटल माउस.
और जो कि एक बड़े प्यारे से छोटे से घर में रहती है, जो कि एक हेज। हेज क्या होती है बेटा? बुशेस होती हैं, बहुत सारी बुशेस जब किसी एरिया को सेपरेट करने में यूज़ करते हैं गार्डन्स में, उसको हम हेज बोलते हैं। मिसेस लिटिल माउस वॉज अ वेरी टाइडी माउस एंड टुक ग्रेट केयर टू कीप हर हाउस नीट एंड क्लीन एट ऑल टाइम्स। तो मिसेस लिटिल माउस जो थी वो बहुत ही साफ सुथरी टाइडी माउस थी, और जो कि बहुत ध्यान रखती थी कि उनका घर जो था वो नीट एंड क्लीन दिखे, हर समय नीट एंड क्लीन दिखे। शी हैड अ फनी लिटिल होम विद प्लेंटी ऑफ अंडरग्राउंड पैसेजेस वाइंडिंग बिटवीन द रूट्स ऑफ द हेज एंड लीडिंग ऑफ टू सेलर्स एंड स्टोर रूम्स ऑल नीटली ऑर्गेनाइज्ड टू कीप मिसेस लिटिल माउस स्टॉक ऑफ नट्स एंड सीड्स एंड बेरीज। तो मिसेस लिटिल माउस का जो घर था वो बड़ा फनी सा था, बहुत मज़ेदार था, क्योंकि उनके पास बहुत सारे अंडरग्राउंड पैसेज थे। बेटा वो कहाँ था उनका घर? एक्चुअली उनका घर जो था मिसेस लिटिल माउस का, वो हेज के नीचे यानी ग्राउंड में था, ज़मीन में था, और वहाँ पर अब हेज की तो रूट्स भी होंगी, तो वो जो रूट्स थी उसके बीच में से रास्ता होकर अलग अलग उन्होंने क्या बना रखा था? सेलर्स और स्टोर रूम। सेलर्स और स्टोर रूम्स क्या होते हैं बेटा? सामान रखने की जगह, सामान रखने के कमरे, और बहुत नीटली ऑर्गेनाइज था उनका सब कुछ, जहाँ पर मिसेस लिटिल माउस क्या करती थी? अपना स्टॉक रखती थी नट्स का, बीजों का, सीड्स का और बेरीज। जैसे बेरीज होती है बेटा स्ट्रॉबेरीज या ब्लूबेरीज, ऐसी जो बेरीज होती हैं उनका स्टॉक रखती थी, ताकि वो जब भी उनको भूख लगे वो खा सके। और बेटा हर मौसम में खाने पीने का सामान नहीं मिलता है, तो इसलिए वो स्टॉक रखती थी। हर चिल्ड्रन माउस हाउस होम पैसेजेस सेलर्स स्टोर रूम्स नट्स बेरीज ये काउंटेबल हैं, हेज एंड सीड्स हम उनको काउंट नहीं कर सकते हैं, तो दीज आर अनकाउंटेबल नाउंस। देयर वॉज ऑल्सो अ टाइडी लिटिल किचन अ पार्लर वेयर मिसेस लिटिल माउस लाइक टू रिसीव गेस्ट अ पैंट्री एंड अ लार्डर एंड ऑफकोर्स मिसेस लिटिल माउस बेडरूम वेयर शी स्लेप्ट इन अ लिटिल बॉक्स बेड। तो उनके उस वहाँ पर घर में क्या था? एक छोटा सा बड़ा प्यारा साफ सुथरा किचन था, एक पार्लर, पार्लर यानी एक गेस्ट रूम था जहाँ पर वो अपने गेस्ट को रिसीव करती थी, यानी उनके गेस्ट आते थे और वहाँ बैठते थे। अब पेंट्री, पेंट्री भी क्या होती है बेटा? इट्स अ रूम जहाँ पर आप खाने पीने का सामान रखते हो। एंड अ लार्डर, लार्डर भी अगेन इट्स अ स्टोर रूम। एंड ऑफ कोर्स मिसेस लिटिल माउस बेडरूम, और वहाँ पर लिटिल माउस का एक बेडरूम भी था जहाँ पर वो कहाँ रहती थी? सोती थी। एक छोटा सा बॉक्स था उनका, बॉक्स उसके अंदर सोती थी। मिसेस लिटिल माउस वॉज ऑलवेज स्वीपिंग डस्टिंग एंड टाइडिंग हर होम बींग वेरी पर्टिकुलर अबाउट ऑलवेज कीपिंग इट क्लीन। तो मिसेस लिटिल माउस हमेशा स्वीपिंग यानी कि झाड़ू लगाती रहती थी, डस्टिंग करती रहती थी और अपने घर को साफ सुथरा करती रहती थी, और वो बहुत पर्टिकुलर थी कि उनका घर एकदम साफ सुथरा रहे। अब बेटा ग्राउंड में है उनका घर, तो वहाँ पर तो मिट्टी विट्टी तो हमेशा ही रहेगी, लेकिन वो हमेशा उसको क्लीन करती रहती थी। शी डिड नॉट लाइक टू हैव अनइनवाइटेड विजिटर्स इन हर अंडरग्राउंड हाउस। तो वहाँ पर वो कभी भी अनइनवाइटेड यानी जिन विजिटर्स को, जिन गेस्ट को वो बुलाना नहीं चाहती थी, अनइनवाइटेड विजिटर्स वो अपने अंडरग्राउंड घर में कभी भी उनको पसंद नहीं थे। यहाँ बेटा किचन, पार्लर, गेस्ट, पेंट्री, लार्डर, बेडरूम, बॉक्स बेड, विजिटर्स, दीज ऑल आर काउंटेबल नाउंस। बट समटाइम्स लिटिल इंसेक्ट्स वुड वैंडर इन एंड शी वुड शू देम अवे। Shoo, shoo, dirty little feet, she would say, banging her dustpan and sweeping out the intruders. तो कई बार उनके घर में कुछ छोटे insects यानी कीड़े मकौड़े आ जाते थे, जो कि wander, wander यानी बिना बात के इधर उधर घूमना फिरना, उसको wander कहते हैं बेटा। And she would shoo them away, तो वो उनको shoo, shoo करके भगा देती थी। शू शू डर्टी लिटिल फीट, वो कहती थी शू, हम भी बेटा कोई इंसेक्ट्स देखते हैं तो हम भी ऐसे ही करते हैं, तो और कहती थी डर्टी लिटिल फीट, तुम्हारे पाँव गंदे हैं,
और वो जोर जोर से डस्ट पैन को बैंगिंग यानी जोर जोर से डस्ट पैन को बजाती थी और उन स्वीपिंग आउट द इंट्रूडर्स यानी अनइनवाइटेड एनिमल्स को वो निकाल देती थी, स्वीप कर देती थी, झाड़ू से बाहर निकाल देती थी। वन डे व्हाइल मिसेस टिटलमाउस वॉज हेडिंग डाउन वन ऑफ द पैसेजेस टू अ डिस्टेंट स्टोर रूम टू फेच चेरी स्टोन्स एंड कॉटन सीड्स फॉर डिनर, शी स्निफ्ड अलोंग द पैसेज एंड लुक्ड सस्पिशियसली एट द फ्लोर। ये वर्ड देखिए बेटा, सस्पिशियसली यानी कोई चीज रहस्यमय तरीके से देखना, जिसके बारे में आपको लगे यहाँ कुछ है, इसको सस्पिशियसली कहते हैं। तो एक दिन मिसेस टिटलमाउस अपने रास्तों से जो था एक दूर के स्टोर रूम में जा रही थी, डिस्टेंट यानी एक दूर के, टू फेच फेच यानी लेने के लिए कुछ चेरी स्टोन्स, चेरी के स्टोन्स और कॉटन सीड्स फॉर डिनर। डिनर में वो कॉटन के सीड्स और चेरी स्टोन्स खाना चाह रही थी, तो उनको याद आया कि स्टोर रूम में उन्होंने रखे हैं और वहाँ पर उन्होंने कुछ सूंघा उस पैसेज में, स्निफ्ड यानी सूंघना और लुक्ड सस्पिशियसली यानी लगा उनको कि जैसे कुछ है, एट द फ्लोर पर उन्होंने कुछ देखा। आई स्मेल हनी एंड आई एम श्योर आई कैन सी द मार्क्स ऑफ लिटिल डर्टी फीट। तो उनको लगा मैंने कुछ हनी स्मेल किया है, हनी की खुशबू आ रही है और ये मैं देख सकती हूँ, ये जो मार्क्स हैं, निशान हैं, कुछ लिटिल डर्टी फीट के हैं यानी कुछ लिटिल इंसेक्ट्स के हैं जो उनकी नॉलेज के बिना, उनकी परमिशन के बिना उनके घर में घुस आए। सडनली अराउंड अ कॉर्नर शी मेट बेबिटी बम्बल। जी बिज बिज सेड द बम्बल बी। तो अचानक एक कॉर्नर में उनको बेबिटी बम्बल मिली। बेबिटी बम्बल जो है वो हनी भी है और जो उसकी साउंड है वो साउंड कर रही थी जिज बिज बिज एंड सेड बम्बल बी। तो बम्बल बी ने वो साउंड अपनी की। हेयर चिल्ड्रन, इंसेक्ट, फीट, इंट्रूडर्स, डस्ट पैन, स्टोन्स, फ्लोर, मार्क्स, कॉर्नर, ऑल आर काउंटेबल नाउंस। हम इनको काउंट कर सकते हैं बट हनी को हम काउंट नहीं कर सकते हैं, तो दैट इज अ अनकाउंटेबल नाउन। मिसेस टिटलमाउस लुक्ड एट हर विशिंग दैट शी हैड अ ब्रूम विद विच टू शू द बी अवे, बट इंस्टेड शी सेड इरिटेटिवली, गुड डे बेबिटी बम्बल, व्हाट आर यू डूइंग इन माई हाउस, वाई डू यू ऑलवेज फ्लाई इन टू माई विंडो एंड वॉट डू यू मीन बाय जी बिज बिज। तो मिसेस टिटलमाउस ने उसको देखा और उनकी इच्छा क्या हो रही थी, विश क्या कर रही थी, काश कि उनके हाथ में एक ब्रूम यानी झाड़ू होती जिससे कि वो बम्बल बी को शू करके बाहर निकाल देती। लेकिन फिर भी उन्होंने इरिटेटिवली यानी बड़े चिढ़कर बोला, गुड डे बेबिटी बम्बल, गुड डे, गुड मॉर्निंग, व्हाट आर यू डूइंग इन माय हाउस, तुम मेरे घर में क्या कर रही हो, व्हाई डू यू ऑलवेज फ्लाई इन टू माई विंडो, तुम बार बार मेरे घर में विंडो से क्यों आ जाती है, एंड व्हाट डू यू मीन बाय जी बिज बिज, तो और ये जो तुम बोलती रहती हो जी बिज बिज, इसका क्या मतलब है। बेटा विंडो ओवर हेयर इज अ काउंटेबल नाउन, we can count the windows. Zee biz biz, replied Babbity Bubble, and then she flew down a passage and disappeared into a storeroom which had been used for acorns. अब Babbity Bubble, हर बेटा हर एनिमल की, हर इंसेक्ट की एक लैंग्वेज होती है, हो सकता है कि मिसेस टिटलमाउस की लैंग्वेज नहीं जानती हो, तो Babbity Bubble ने Zee biz biz कहा और वो जल्दी से उड़कर चली गई पैसेज के थ्रू और डिसअपीयर्ड यानी गायब हो जाना, एक स्टोर रूम में गायब हो गई जो कि एक्रॉन्स यानी ओक ट्री के फ्रूट्स रखने के लिए मिसेस टिटलमाउस यूज करती थी। मिसेस टिटलमाउस हैड फिनिश्ड ऑल द एक्रॉन्स लास्ट विंटर एंड द स्टोर रूम शुड हैव बीन एम्प्टी, but when she opened it she saw that it was full of a messy tangle of dry moss. So Mrs. Tittlemouse ko yaad aaya ki pichle hi winters unhone jitne bhi acorns save kiye the wo sab unhone
ख़त्म कर दिए थे, अब स्टोर रूम में कुछ भी नहीं होना चाहिए, शुड हैव बीन एम्प्टी, वो खाली होना चाहिए। लेकिन जब उन्होंने उस स्टोर रूम को खोला तो वहाँ पर उन्होंने क्या देखा कि वहाँ तो मेसी टेंगल ऑफ ड्राई मॉस, मॉस क्या होती है बेटा, ग्रास, तो वहाँ पर तो बहुत सारी ग्रास उगी हुई है और वो टेंगल उलझी हुई है ग्रास आपस में। तो बेटा अब आप ये देखिए उनका घर कहाँ है, नीचे ग्राउंड में है, तो वहाँ तो ग्रास उग जाती है ना अगर आप क्लीन नहीं करो तो। सो हियर मॉस इज एन अनकाउंटेबल नाउ। मिसेस टिटल माउस began to pull out the moss to throw it away, but three or four other bees poked their heads out and buzzed angrily at her. तो मिसेस टिटल माउस ने फटाफट जल्दी से उस मॉस को, उस ग्रास को निकाल कर बाहर फेंकना चाहा। क्यों? क्योंकि उनको तो अपना घर गंदा बिल्कुल पसंद नहीं था। बट लेकिन उस मॉस में से, उस ग्रास में से थ्री और फोर, तीन चार बी एकदम से उनकी तरफ आई और पोक्ड देयर हेड्स, उनके हेड पर क्या होता है बेटा, स्टिंग होता है, वो स्टिंग करती हैं, तो और बस्ट एंग्रीली एट हर, तो उनको उन्होंने काटना, स्टिंग करना चाहा। आई डू नॉट लाइक स्ट्रेंजर्स लिविंग इन माई हाउस, यू आर इंट्रूडिंग, सेड मिसेस टिटल माउस एंग्रीली। तो मिसेस टिटल माउस ने कहा मुझे अपने घर में स्ट्रेंजर्स यानी जिन लोगों को मैं जानती नहीं हूँ वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, यू आर इंट्रूडिंग, तुम जबरदस्ती मेरे घर में घुस रही हो। और मिसेस टिटल माउस ने भी ये बहुत ज़्यादा गुस्से में कहा। बेटा यहाँ पर बीज, हेड, स्ट्रेंजर्स, दीज ऑल आर काउंटेबल नाउ। आई विल हैव यू रिमूव्ड बट हु कैन हेल्प मी, मिस्टर जैक्सन कुड बट आई विल नॉट आस्क हिम, ही नेवर वाइप्स हिज फीट। तो मैं तुम्हें निकाल दूंगी और मुझे किसी की हेल्प चाहिए। किसकी हेल्प चाहिए? मिस्टर जैक्सन की। मिस्टर जैक्सन शायद उनके नेबर हैं, तो लेकिन मैं उनको कभी नहीं कहूँगी कि तुम्हें निकालने में मुझे मदद करें। क्यों? क्योंकि वो कभी भी अपने पाँव वाइप यानी पहुँचते नहीं हैं। मिसेस टिटल माउस डिसाइडेड टू लीव द एंग्री बीज अलोन अंटिल आफ्टर शी हैड ईटन हर डिनर। तो मिसेस टिटल माउस ने डिसाइड किया कि इन गुस्से वाली बीज को अभी ऐसे ही यहाँ पर छोड़ दो जब तक कि वो खाना नहीं खा लेती, अपना डिनर फिनिश कर लें, उसके बाद देखते हैं क्या करना है। When she got back to the parlor, she heard someone coughing in a fat, wet voice and there sat Mr. Jackson himself. तो जब वो अपने बैक पार्लर में यानी अपने विजिटिंग एरिया में गई तो वहाँ पर उन्होंने क्या सुना, कुछ भारी सी, फैट सी कफिंग वॉइस आ रही है, वेट वॉइस, गीली सी आवाज़ आ रही है, और वहाँ पे कौन थे? मिस्टर जैक्सन खुद बैठे थे वहाँ पर। मिस्टर जैक्सन होम वॉज अ वेरी डर्टी वेट डिच। तो मिस्टर जैक्सन का घर जो था वो बहुत गंदा था। इट वॉज अ वेट डिच यानी गीला खड्डा था वो। डिच क्या होता है बेटा? खड्डे, पडल्स जो होते हैं, पडल से भी बड़ा डिच, गहरा खड्डा, उसको हम डिच बोलते हैं। और वो हर समय गीला रहता था। क्यों गीला रहता था? बिकॉज हिज हाउस वॉज इन अ ड्रेन बिलो द हिच एंड एज अ रिजल्ट ही वॉज नेवर वेरी ड्राई और वेरी क्लीन। तो वो उनका जो घर था जहाँ पर हिच के नीचे पानी ड्रेन होता था यानी सारा पानी जाता था, वहाँ उनका घर था, जिसके कारण वो कभी भी सूखे नहीं रहते थे और ना ही कभी क्लीन होते थे। बेटा हैव यू सीन फ्रॉग्स एंड टॉड्स? अभी रेनी सीजन आएगा बेटा, तो आप देखना क्या वो कभी सूखे होते हैं? नहीं, एंड दे आर ऑलवेज इन द वाटर, मडी वाटर। ही वॉज नाउ सिटिंग स्क्वीज्ड इन टू अ स्मॉल रॉकिंग चेयर ट्विडलिंग हिज थम्स एंड स्माइलिंग विथ हिज मडी फीट। तो वो कहाँ बैठे थे? अब वो अपने आप को उन्होंने मिसेस टिटल माउस की छोटी रॉकिंग चेयर में स्क्वीज़ कर लिया था। चेयर छोटी थी और उनकी बॉडी बड़ी थी, तो उन्होंने अपने आप को स्क्वीज़ कर लिया था और अपने थम्स को वो ट्विडलिंग यानी कि हिला रहे थे, दबा रहे थे और स्माइल कर रहे थे विद हिज मडी फीट। तो और उनके पैरों में भी सारी मिट्टी लगी हुई थी। हेयर चिल्ड्रन, चेयर, थम्स, दीज आर काउंटेबल नाउंस। And children, we will read rest of the chapter in the next video. Children, your homework is that you will read lesson 7 of your reader book and write new words and their meaning in your English notebook. Yes, children, let us see what Sushma ma'am
is going to tell us about the Kargil War. Good morning, students. I hope आपने periodic assessment अच्छे से complete की होगी. बच्चे, आओ आज एक और important day के बारे में जानें. Students, आज कारगिल विजय दिवस यानी कारगिल विक्ट्री डे मनाया जा रहा है. आप जानते हो ये कारगिल क्या है? बच्चों, कारगिल हमारे इंडिया में इंडिया और पाकिस्तान की बॉर्डर एरिया पर एक डिस्ट्रिक्ट है, जहां पर सन 1999 में पाकिस्तान के साथ इंडिया की वॉर हुई और वो वॉर इंडिया ने आज ही के दिन 1999 में जीत ली थी. इसलिए हम इस दिन को कारगिल विक्ट्री डे के रूप में मनाते हैं. हमारी इंडियन आर्मी ने बड़ी बहादुरी से इस वॉर को जीता था. वॉर में जीत तो हुई बच्चों, लेकिन हमारी आर्मी के कई सोल्जर्स को अपनी जान देनी पड़ी. देश की सुरक्षा के लिए, देश की सेफ्टी के लिए उन लोगों ने अपनी जान इस वॉर में कुर्बान कर दी. यह दिन उन्हीं सोल्जर्स को ट्रिब्यूट करने के लिए भी मनाया जाता है. इसके लिए हमारी इंडियन आर्मी ने कारगिल वार मेमोरियल भी बनाया और हर साल इस दिन को वहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है. देश की बॉर्डर सेफ्टी में जान देने वाले सभी सोल्जर को आज के दिन याद किया जाता है और उन्हें सैल्यूट किया जाता है. तो बच्चों, अब आप जान गए होंगे कि ये दिन हमारे लिए क्यों इम्पॉर्टेंट है. ओके, थैंक यू बेटा. सो चिल्ड्रन, स्टे होम, स्टे हेल्दी एंड ऑलवेज कीप लर्निंग. बाय.